अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद करना तुम ठीक ठाक हो सब। मेरा नाम है मोहम्मद काशिफ, तो तुसा यूट्यूब चैनल पे काशिफ हंटर। तो दोस्तों मेरा घर है दिहात है, तुसा चेक कर किदा सी सारा माहौल देख के इन वास्ते दोस्तों मैं लोकें उठे विलाग बड़ाई पान इन वास्ते मैं सोचा मैं विलाग बड़ा गिना ते मैं विलाग दे नाल हंटिंग शुरू करा सा, यानी कि दिहात जेड़े जेड़े परिंदे हो सन असा वो करे सो। और हंटिंग थी सी कित नाल दोस्तों, ओ थी सी गुलेल नाल। ना मेरे को कोई बंदूक शंदूक ना कोई एरगन है, कोई शय भी कह नहीं, सिर्फ मैं करे सा हंटिंग ghulail नाल। तो मैं तो कौन है ghulail लिखना पिया गलोली चैनल तुसा मेरे चैनल को सब्सक्राइब करेंगे, घंटे दे बटन को जरूर दबाओ ताकि मेरी हर आने वाली वीडियो तुरंत तक पहुंच जाए। तो व्यूवर अगर मेरी वीडियो में कोई मिस्टेक हो कोई गलती हो तो मेरे को कमेंट जरूर दसे सो। शाबाश शाबाश कहना कहना ये दोस्तों मेरा भिरा है तो ये चाय गलोली यार रिपेयर करनी है बनानी है। तो ये देखो ये ही नहीं दे ghulail दे मार क्या दन गलोल देखिए दोस्तों गलोल गलोल अदन ते है गलोली अदा गलोली के बरने गुलेल को गलोली। तो ये दोस्तों मैं तो कुछ बड़ा कर दिखना पिया ये दोस्तों लकड़ी दमाए बढ़वाए ये रबड़ की दी है ये मिट्टी को कप के चिकन से गारा ला के पानी ला के इधर वाला पाग सटी है ये बढ़ाई है। न्यू वाला क्वालिटी थी रेडी। और दोस्तों भाई गलोल तैयार थी बिल्कुल। तो मेरा पहला डे है और मैं पहले इन्हें निशाना बनाना सीखा पीछे से हंटिंग करे इंशाल्लाह कटे। और दोस्तों इन्हें तो मैं निशाना बड़ा सा तो कौन इधर पीछे से हां मैं करी की में काय बाल आ गई किता मेरे घर तो पर दोस्तों इन्हें नाल खाड़ के एक मैं निशाना करना पहले नाल तो लग दे ना और ते आइड वाला कितनी पे है। हां हां नाल का निशाना है दोस्तों वाला वाना चेक करना दोस्तों हम वाला पकड़ा मैं उठा और मैं था के थोड़ा डिस्टेंस ही है पीछे वाला भाई बस बात नहीं लगा इशारा बढ़ा माइक मारी अब छोड़ा ओके लगा बात हाथ मार मार ओ टूटे ऊपर में को नहीं करते पकड़ इशारा से कलवा भाई बोल या बढ़ा नहीं चलो चलो हेलो निकल दोस्तों ये नहीं थी इंशाल्लाह अगली वीडियो मिलता है पीछे मैं खेसा परिंदे का शिकार तब तक